दिस इज़ फॉर मैप। जब लंबा दूर जाते हैं ना, लॉन्ग रूट, तो गूगल मैप से सब रास्ता देखते जाते हैं। और ये बैटरी चार्ज, मोबाइल बैटरी चार्ज है ना। बाय बेटा, हाहा, बाय बाय। चीज चीज चीज, हाहा। कैमरा, यस। बाय, थैंक यू वेरी मच, बाय बाय। बाय बाय। कितने प्यारे बच्चे हैं यहाँ पे। सारे बच्चों के साथ अभी हम लोगों ने डांस किया, इनसे बातचीत की, गपशप मारी, और बाय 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 बाय। तो अभी हम लोग हैं फुल सीलिंग में, और हम लोग को जाना है अभी जयगांव बॉर्डर। फुल सीलिंग जयगांव बॉर्डर रास्ता हमें पता नहीं है, लेकिन फिर भी जा रहे हैं एरो मार्क्स वगैरह को देखते हुए। ये है फुल सीलिंग शहर, जहाँ पे हम लोग परमिट के लिए 2 दिन तक रुक गए थे। और यहाँ से अब हम लोग एग्ज़िट कर रहे हैं। हमारा टारगेट है एक चाय का बागान, जहाँ पे हमें कुछ फ़ोटोग्राफ़ी करवानी है अपनी, और उसके बाद हम लोग भागेंगे सीधा सिलीगुड़ी। ऐसे चांसेस बन रहे थे हमारे कि हम जयगांव में रुक जाएं, बट जयगांव में रुकने का मतलब है कि दूसरे दिन सुबह सुबह जयगांव से पटना जाने का मतलब वो हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंजिंग हो जाएगा। सो हमने क्या किया कि पहले हम लोग आज सिलीगुड़ी को कवर कर लेते हैं, बिकॉज़ वहाँ तक जाने में हो सकता है हमें 2 से 3 घंटे लग जाएं। तो निकल रहे हैं हम लोग। ये वो जगह है जहाँ पे हमने अपना परमिट बनवाया था, और वो सामने जो गेट दिख रहा है वो गेट है बॉर्डर है इंडिया और भूटान का। ये सामने फ़ोटो स्टेट वगैरह की शॉप्स है, यहाँ पे आप फ़ोटो स्टेट वगैरह करवाते हो, और यहाँ 5 रुपये फ़ोटो स्टेट है। एंड मैनी थिंग्स कॉस्टलियर है, सब चीज़ कॉस्टली है यहाँ पे। बाय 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 बाय। ये आ गए हम लोग इंडिया में। ये है जयगांव। जयगांव से हम लोग भागेंगे अब सीधा सिलीगुड़ी। दोपहर का लंच तो नहीं हुआ है, लेकिन जो हमने 11 साढ़े 11 में जो हम लोगों ने खाना खाया था वो अभी तक है पेट में, और मेरे ख्याल से 1-2 घंटे और हम लोग उसी फूड पे रह सकते हैं। तो I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day. दोस्तों हम लोग इंडिया में हैं अभी, और यहाँ पे हम लोग ढूंढ रहे हैं कोई ऐसा चाय बागान जहाँ पे हमें कुछ टोकरी वगैरह मिल जाए और यहाँ पे कुछ फ़ोटोग्राफ़ी कर सके। लेकिन चूँकि लेट इवनिंग हो चुका है और वर्कर्स इतनी देर तक तो चाय बागान में काम करते नहीं हैं, तो अभी देखना है अगर कहीं से भी एक टोकरी भी मिल जाए। तो हमारे साथ हमारी भाभी जी हैं जो कि बस फ़ोटोशूट करवाना चाहती हैं अपना। यहाँ अंदर थोड़ा हम लोग आए थे हाईवे से। ये एक चाय बागान है दोनों साइड में, वैसे तो पूरे रास्ते भर में चाय बागान है। तो यहाँ अंदर हम लोग थोड़ा गांव की साइड में अंदर आ गए थे। तो यहाँ के एक लोकल से पूछा मैंने, तो बताया कि चाय बागान में काम करने वाले लोग इस टाइम में नहीं मिलता कोई भी, और वो जो टोकरी सर पे बांध करके जिसमें पत्तियाँ तोड़ के डालते हैं वो टोकरी सिस्टम ख़त्म हो गया है। अब लोग झोले में डालते हैं, तो टोकरी वगैरह अब आपको बहुत कम मिलेगा, होगा बट बहुत कम लोगों के पास होगा। ज़्यादातर लोगों के पास झोला होता है। तो
वहाँ से हम लोग निकल के वापस हाईवे पे हैं और यहाँ से अब हम लोग जा रहे हैं सिलीगुड़ी साइड में। देखते हैं रास्ते में अगर कुछ मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो फिर हम लोग सीधे डायरेक्ट सिलीगुड़ी चले जाएंगे। और कल अभी हम लोग फुल स्लिंग से जब निकले तो रास्ते में अंधेरा हुआ और जब हम लोग जलपाईगुड़ी एंट्री किए, ये जगह है चालसा। तो चालसा से पहले एक जंगल का एरिया था, वहीं पे आलोक और रोहित की बाइक जो है उसका एक्सीलेटर वायर टूट गया। अभी उसकी वजह से ये प्रॉब्लम हुई है कि हमें कम से कम 5 किलोमीटर उस गाड़ी को खींच के लाना पड़ा। फिर यहाँ पे चालसा एक टाउन है, यहाँ पे मैकेनिक मिल गए हमें और अभी ये रिपेयरिंग का काम चल रहा है। घंटा भर लग गया इसमें। तो इस गाड़ी के साथ में प्रॉब्लम ये है कि इसका केवल एक वायर चेंज करने के लिए इसका पेट्रोल टंकी से लेकर के ऑलमोस्ट इधर का वाइज़र वगैरह सारा जितना भी सोसा वाली चीज़ें थी सब खोलनी पड़ गई और ऑलमोस्ट 1 घंटे से ऊपर हो गया है। अभी हमने प्लान चेंज किया अपना। अभी प्लान में हमारा ये है कि अब हम चालसा में यहीं सामने एक गेस्ट हाउस मिल गया हमें, वहीं हम लोग रुक रहे हैं और नाइट स्टे यहाँ करने के बाद अर्ली मॉर्निंग हम लोग यहाँ से निकलेंगे और कल फिर सिलीगुड़ी कुछ देर का स्टॉपेज होगा, उसके बाद हम लोग पटना जाएंगे। तो थके हुए हैं काफ़ी लोग, तो ये प्लान बन रहे हैं। अब बाकी का अपडेट आपको देते हैं कल सुबह से जब हमारी राइड शुरू होगी। चलिए फिर गुड नाइट, आज भर के लिए इतना ही।